हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। क्या आपके पेट में भी गुड़गुड़ की आवाज़ें आती है? गुड़गुड़ की आवाज़ें नॉर्मल भी हो सकती है और एबनॉर्मल भी। उन्हें आज हम साइंटिफिकली एनालाइज करने की कोशिश करेंगे और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आप गुड़गुड़ से कैसे छुटकारा पा सकते हैं। इससे पहले कि मैं वीडियो स्टार्ट करूं, आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फर्स्ट टाइम मेरा ये चैनल देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर ले ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। ओके, सब्सक्राइब कर लिए? सब्सक्राइब करने के लिए थैंक यू। तो आइए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पेट की गुड़गुड़ाहट की आवाज़ आना नॉर्मल है या किसी बीमारी का संकेत? पेट में गड़गड़ाहट की आवाज़ वैसे तो बहुत ही आम बात मानी जाती है, जिसकी वजह से पाचन के दौरान गैस, द्रव्य और ठोस पदार्थों का इधर उधर आना जाना है। वैसे पेट खराब होने पे भी ये समस्या होती है। इस तरह की आवाज़ को पेट की गुड़गुड़ाहट या बोरगर्मी भी कहा जाता है। बहुत ज़्यादा या लगातार गड़गड़ाहट की आवाज़ आना कुछ समस्याओं की ओर हमें इशारा करते हैं, जिसमें पहला है भूख। जब पेट खाली हो तो गड़गड़ाहट की आवाज़ को आसानी से सुना जा सकता है। आमतौर पर खाने के बाद यह आवाज़ कम हो जाती है। दूसरा आता है पाचन में समस्या। बहुत तेज़ खाना, गैस पैदा करने वाले कुछ फूड आइटम्स का ज़्यादा सेवन करना या फिर गैस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज यानी GERD या इरिटेबल बाउल सिंड्रोम मीन्स की IBS की वजह से भी गड़गड़ाहट या बेचैनी की समस्या बढ़ सकती है। थर्ड है फूड इंटॉलरेंस या एलर्जी। इंटॉलरेंस या लैक्टोज या ग्लूटेन से भरपूर चीज़ें कई बार पाचन संबंधी समस्याएं पैदा कर सकती है। इस वजह से भी पेट से गड़गड़ाहट की आवाज़ पैदा होती है। फोर्थ है गैस्ट्रोएंटेराइटिस। यह पेट और आंत में इन्फेक्शन या सूजन होता है, जिसे आम भाषा में पेट का फ्लू भी कहा जाता है। इसकी वजह से बहुत ज़्यादा गड़गड़ाहट हो सकती है, जिसके साथ डायरिया, उल्टी और पेट में दर्द जैसे लक्षण भी दिखाई दे सकते हैं। फिफ्थ है आंतों में रुकावट। आंतों में रुकावट से गड़गड़ाहट की आवाज़ बढ़ सकती है। इसके साथ पेट में भयंकर दर्द, सूजन, कब्ज या उल्टी होना। ऐसी स्थिति में आपको चाहिए कि आप तुरंत मेडिकल हेल्प लें। सिक्स्थ आता है पाचन की अन्य समस्याएं। इन्फ्लामेटरी बाउल डिजीज यानी IBD, सेलिएक डिजीज से भी आंतों में असामान्य आवाज़ें सुनाई दे सकती है और पेट में लगातार दर्द, बॉल मूवमेंट में बदलाव या वजन में कमी आदि दिखाई देने शुरू हो जाते हैं। तो आइए अब डिस्कस करते हैं कि इसको प्रिवेंशन और मैनेजमेंट कैसे कर सकते हैं। फर्स्ट है डाइटरी चेंजेस। आपको खाने में माइंडफुल चॉइस को अपनाना है, जैसे कि कम कम करके ज़्यादा बार खाने की आदत डालना। ये पेट की गुड़गुड़ाहट को कम कर सकते हैं। सेकेंड आता है हाइड्रेशन। पानी को पर्याप्त मात्रा में पीना अति आवश्यक है, पर खाना खाने के समय ज़्यादा पानी न पिए या बिल्कुल ही न पिएं। थर्ड है अवॉइड ट्रिगर फूड्स। कुछ फूड्स जैसे कि बीन्स, कार्बोनेटेड बेवरेज और हाई फाइबर आइटम्स पेट की गड़गड़ाहट को और भी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। अब डिस्कस करेंगे कि कौन कौन से हेल्थ सप्लीमेंट आपके गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल हेल्थ को अच्छा कर सकते हैं, जिसमें पहला है प्रोबायोटिक। किसी अच्छे प्रोबायोटिक में करोड़ों की संख्या में गुड बैक्टीरिया रहते हैं, जो आपके गट हेल्थ की माइक्रोबायोम को ठीक करके पाचन क्षमता बढ़ाते हैं। चूँकि मैं फॉरएवर लिविंग प्रोडक्ट्स के ऑथराइज डिस्ट्रीब्यूटर हूँ, इसलिए आपको एक बेहतरीन प्रोबायोटिक फॉरएवर एक्टिव प्रोबी को यूज करने की मैं सलाह देती हूँ। पेट से संबंधित समस्याओं में फॉरएवर एक्टिव प्रोबी का एक बहुत ही बढ़िया रिजल्ट है। आप फॉरएवर एक्टिव प्रोबी के बेनिफिट्स की फुल डिटेल्स वीडियो मेरे ही चैनल पर आपको मिल जाएगी। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक दे दिया है, जहां से आप फॉरएवर एक्टिव प्रोबी के हेल्थ बेनिफिट्स फुल डिटेल्स वीडियो देख सकते हैं और अपने घर पर भी मंगवा सकते हैं खुद से। सेकेंड है डाइजेस्टिव एंजाइम। डाइजेस्टिव एंजाइम जैसे कि एमाइलेज, प्रोटीएज एंड लाइपेज भोजन को तोड़कर पचाने में हमारी मदद करते हैं, जिसके लिए फॉरएवर एलोवेरा जेल में मौजूद भरपूर एंजाइम आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को 100% इम्प्रूव करने की क्षमता रखता है। थर्ड है फाइबर सप्लीमेंट। एक अच्छा फाइबर आपके बॉल मूवमेंट को सुधार कर पेट से संबंधित तमाम समस्याओं को ठीक करके आपको गुड फील कराता है, जिसके लिए मैं आपको फॉरएवर फाइबर को ही यूज करने की सलाह देती हूँ। तो दोस्तों, फॉरएवर के इन प्रोडक्ट्स को कैसे यूज करें और कहाँ से 100% ओरिजिनल प्रोडक्ट्स ले सकते हैं आप, इसकी जानकारी स्क्रीन पर दिए गए इस नंबर पर आप व्हाट्सएप पर मैसेज करके कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट जरूर करें, मैं आपके हर कमेंट का जवाब दूंगी। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।